राजस्थान का राज्य पक्षी कौन है? ए मोर, बी घोड़ावण, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, सी तोता, डी सारस। बी घोड़ावण राजस्थान का राज्य पक्षी घोड़ावण है, जिसे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के नाम से भी जाना जाता है। यह भारत का एक गंभीर रूप से लुप्तप्राय पक्षी है और 22 मई 1981 को इसे राज्य पक्षी घोषित किया गया था। पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।